तो गाइस आपको पता है अभी राजस्थान में कितनी गर्मी पड़ रही है, लगभग 45 डिग्री जा रहा है गाइस। अभी तो गाइस आज का बारिश का मौसम हो रहा है, तो ये तो एक दो दिन बारिश का वो पता नहीं गाइस, आने का वो संभावना नहीं है। तो गाइस मैं सोच रहा हूँ गाइस है ना, हमारे चींटियाँ होती है, एनिमल्स होता है, कुछ भी आप समझ लेना गाइस, ये जानवरों का होता है। जितना हमारा जितना जानवरों का भी है, तो मैं सोच रहा हूँ गाइस चटकली के लिए ना, चिड़िया के लिए मैं इसको पानी पीने के लिए बना देता हूँ। अभी गाइस आपको पता है खाने के लिए हो जाता है, क्योंकि ये जामुन है ना गाइस, ये बहुत अब पक रहे हैं। अब धीरे धीरे पकने लग गए गाइस। मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे मेरे पास 2 कटोरे हैं, आप भी गाइस इसको आप ट्राई कर सकते हो गाइस, आप भी घर के छत को पे ऐसे मिल सकते हो। तो मैं क्या करता हूँ गाइस, अभी इसको साफ धो के और एक तो है ना वहाँ पे मेल दूँगा मेरे वेस्ट वहाँ पे, वो यहाँ पर ब्लैक कलर का चॉकलेट कलर का दिख रहा है, वो क्या कहते हैं, मैं हमारे इसको ढाबा कहते हैं, और इस एक ऐसे झोपड़ी को पे। तो चलो वहाँ पर जाकर मिलते हैं। इसके अंदर भी इसके अंदर ये छेद है, इससे पानी जाएगा नहीं। आपको पता है कैसे हमारे चैनल का नाम रियल एक्सपेरिमेंट इंडिया है, तो आप अब बारिश शुरू हो चुकी है, इसको जल्दी जल्दी काम बोल करते हैं। गाइस ये बिल्कुल कंप्लीट है, तो इसको पहले मेल का किसी के इसको से लिखने दिखा, इसको मेल करते हैं। चलो फिर इसको मैं तो गाइस मैंने एक यहाँ पे मेल दिया है, ये देखो। और भी गाइस बारिश आने लगे, फिर जल्दी जल्दी गाइस, बारिश का मौसम भी हमें झूठ नहीं बोल रहा। अभी बारिश गाइस इसमें पानी भरते हैं और फिर आपसे मिलते हैं। और गाइस मैंने एक यहाँ पे मेल दिया, ये देखो। ये गाइस हम कोई चिड़िया हो गई, कबूतर हो गए, कोई भी जानवर आएंगे गाइस इसमें पानी पी लेंगे गाइस। ये इससे आप भी ट्राई कर सकते हो, और मैं वीडियो इसलिए बना रहा हूँ गाइस, इसको देखकर आप भी सीखो कुछ। ये देखो यार, एक तो यहाँ पे मिल जाए, इससे पानी भरते हैं। तो गाइस मैंने नीचे डाली गाइस, बारिश का मौसम फिर भी देखो इसमें गाइस इसमें पानी भरते हैं। और गाइस ऐसा नहीं है पानी भर के छोड़ दिया, मैं गाइस उसके ना फिर 3-4 दिन इसमें पानी भरूंगा, इसको साफ करके, क्योंकि गाइस ये पानी का तो अभी गाइस बारिश भी आ रही है, तो इसको मेलते हैं, ऊपर मेलते गाइस गाइस। मैं इसको इसलिए मैंने नीचे इसको, क्योंकि गाइस मेरे नीचे पॉलीथीन, ये देखो इसमें पॉलीथीन है गाइस, इसलिए गाइस मैंने इसको नीचे मेला। तो कोई भी चिड़िया वगैरह होगी इसके यहाँ पर नीचे आके पानी में गाइस इसको भरते हैं, इसलिए नीचे लगे। इसमें का कोई विचार नहीं था, इसको ऊपर में का इसमें ना उसमें पूर्ण खड्डा होकर पूरा पानी निकल रहा, इसलिए इसको मार के पानी भरते हैं। चलो बारिश भी आ रही गाइस, मस्त मौसम हो रहा है। अच्छी बारिश है। चलो इसको ऊपर पानी भरते हैं, ऐसा बोलने में तकलीफ आती है। तो फाइनली गाइस इसको मैंने ऊपर तो मेले इसमें पानी डाल दिया। चलो आपको दिखाता हूँ मेरा हाथ, ये देखो गाइस पानी भर दिया मैंने। और गाइस को आप भी ट्राई कर सकते हैं, यहाँ पे मेला मैंने गाइस। बारिश का मौसम भी हो रही है, यहाँ पर देखो गाइस हमारी गाय काऊ चल रही है यहाँ पर, ये देखो ये इधर भी है, और एक और एक और गाइस देखने में है ना डबल। गाइस आप भी अब गाइस बारिश का मौसम इतना गाइस नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल आ ही नहीं रही, इतनी तेज बारिश है ही नहीं।
ये देखो गाइस, एक तो मैंने यहाँ पे मिल दिया। तो जो भी गाइस चिड़िया वगैरह होगी या कोई जानवर भी होगा ना गाइस, डो वगैरह वहाँ पर पानी भर लेगा। इसमें गाइस थोड़ा सा पानी भरूंगा मैं, और आप भी गाइस इसको ट्राई कर सकते हो। वो ये देखो गाइस, बारिश का मैं अभी दिखाता हूँ गाइस, ये बारिश भी नहीं है, देखो ये हल्के छिट्टे बहुत कम, देखो इसको बारिश कहते गाइस आपकी तरफ। तो गाइस आज के लिए इतना ही, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। और गाइस इसको आप भी ट्राई कर सकते हो, आप भी इसको छत को वगैरह में। चलो बाय बाय।